जंगल में एक चील महारानी की तरह इतलाया करती थी। उस चील से जंगल के बाकी पंछियां बहुत डरा करती थी। हर कोई चील के कहे का पालन किया करते थे। कोई उसकी बात न मानता तो समझो अपनी जान गंवा लेता। एक दिन अचानक तेज आंधी तूफान चली। बिजली जोरों से कड़क रही थी। सीधे एक बिजली आकर उस पेड़ पर गिरी जहाँ चील रहा करती थी। पल भर में पेड़ जलकर खाक हो गया। उस समय चील अपने बच्चों के साथ